ओम। मैं योगाचार्य एसपी सिंह आपका योग जीवन कार्यक्रम में मैं आपका हार्दिक अभिनंदन, वंदन एवं स्वागत करता हूँ। मुझे बहुत खुशी हो रही है कि आप योग जीवन चैनल को देख रहे हैं और इससे लाभ ले रहे हैं, और यही हमारा उद्देश्य है। यही हमारा उद्देश्य है कि आप इस चैनल को देखिए और स्वास्थ्य का लाभ लीजिए, क्योंकि यदि हमारा स्वस्थ शरीर है तो हमारे जीवन में खुशियाँ हैं, और यदि हमारा शरीर स्वस्थ नहीं है तो हमारे जीवन में खुशियाँ नहीं हैं। क्योंकि यदि सोने के बर्तन में 56 प्रकार का भोजन भी रखा हो, यदि हमारा शरीर स्वस्थ नहीं है तो हमें वह भोजन भी अच्छा नहीं लगता है। तो हमें क्या करना है कि रोज़ प्रतिदिन योग करना है, और योग का एक भाग है मुद्राएं, जो हम सीख रहे हैं मुद्राएं। तो आज हम सीखेंगे लिंग मुद्रा। लिंग मुद्रा यानी क्या करते हैं, ये हमारे दोनों हाथ हैं, इनको हम क्या करेंगे, इन उंगलियों को आपस में हम मिलाएंगे। इस तरह से मिला दिया, एक बंद कर दिया, लेकिन केवल जो बाएं हाथ का अंगूठा है इसको हम सीधा रखेंगे, तो इससे बन जाएगी लिंग मुद्रा। ये आपकी लिंग मुद्रा बन गई। लिंग मुद्रा जब आप बना लेते हैं तो इससे आपके शरीर के भीतर क्रियाएं शुरू हो जाती हैं। तो लिंग मुद्रा जब हम बनाते हैं तो इसके हमें बहुत सारे लाभ मिलते हैं, खास तौर से क्योंकि लिंग मुद्रा बनाने से हमारे शरीर में गर्मी उत्पन्न होती है, और जब गर्मी उत्पन्न होती है तो हमारे शरीर से सर्दी, जुकाम, दमा, खांसी, साइनस, लकवा इत्यादि प्रकार के जो रोग होते हैं वह दूर हो जाते हैं। और हाँ, जिसको लो ब्लड प्रेशर है यानी निम्न रक्तचाप है, वह बीमारी भी लिंग मुद्रा बनाने से दूर हो जाती है। लिंग मुद्रा कफ को सुखाती है। यदि आपके शरीर में कफ है तो वो सुखा देगी लिंग मुद्रा करने से। लेकिन हाँ, यदि आप लिंग मुद्रा करते हैं तो आपको एक चीज़ का ध्यान देना है, आपको फल ज़्यादा खाना है, जल ज़्यादा पीना है, फलों का रस लेना है, घी भी खाना है, क्योंकि लिंग मुद्रा करने से आपको ऊर्जा की ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो ये ऊर्जा कहाँ से मिलेगी? फलों के रस से, घी से, ज़्यादा पानी पीने से। तो इसको हमें करना है। और हाँ, ज़्यादा देर तक इस मुद्रा को ना करें, क्योंकि ज़्यादा देर तक आप करेंगे तो आपकी ज़्यादा शक्ति लगेगी, तो आपको ज़्यादा ताकत की ज़रूरत होगी। तो लिंग मुद्रा करते रहिए और अपने जीवन को स्वस्थ बनाते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। इसी भावना के साथ मैं योगाचार्य एसपी सिंह आपसे विदा लेता हूँ। ओम।